नमस्कार। आज का दौर जो चल रहा है मौसम परिवर्तन की वजह से कोल्ड, कफ, टॉन्सिलाइटिस, जिसकी वजह से वायरल फीवर कन्वर्ट हो रहा है। इसमें रनिंग नोज भी ऐड हो जा रही है और इसको दूर करने के लिए एक बहुत इजी सॉल्यूशन मैं आपको दूंगा, फिटकरी को गर्म पानी में रखिए 10 सेकंड के लिए। उसी के पास उससे आप माउथ क्लीन कुल्ला कर सकते हैं, गार्गल कर सकते हैं और अपनी नोज को भी क्लीन कर सकते हैं। इससे अगले 10 to 20 सेकंड में आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिलेगा।